हाय गाइस, गुड इवनिंग, वेलकम टू माय चैनल। ये गाड़ी आके जस्ट गाड़ी है टाटा जस्ट पेट्रोल। तो ये गाड़ी का कस्टमर का प्रॉब्लम 1 ईयर से है कहते हैं। सो हम उसका ब्रेक पैड चेक कर रहे। ब्रेक मारा जब हमिंग नॉइज़ आ रहा था गाड़ी में, कर को बोल के। सो हम उसका ब्रेक पैड पूरा खोल के देखे तो डिस्क कन्वेयर में घूम रहा था। तो हम इसको नया हब डाल दिए। हब व्हील बेरिंग डाले। व्हील बेरिंग डालने के बाद बेरिंग सेट पूरा नया डाल दिया है। व्हील बेरिंग डालने के बाद ट्राल को गया तो प्रॉब्लम चले गया था गाड़ी का। तो मैं अभी ट्राल में हूँ। चलाने के बाद प्रॉब्लम चले गया। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक और बेल आइकन मारो। थैंक यू, बाय।